हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। चलो बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे मिसिंग अल्फ़ाबेट्स और साथ में करेंगे कलर्स और हम जानते हैं कलर्स के नेम। चलो बच्चों, ये देखो बच्चों। चलो बच्चों, मैं तुमको दिखाता हूँ ये कौन कौन से कलर हैं। ये देखो बच्चों, ये है ऑरेंज कलर। देखो बच्चों, ऑरेंज कलर। और ये है बच्चों, ये देखो पिंक कलर। वाओ, कितना अच्छा कलर है ये देखो। ये है बच्चों ग्रीन कलर, ग्रीन कलर। और ये है बच्चों ब्लू कलर। कौन सा कलर है बच्चों ये? ब्लू कलर, ब्लू कलर। और ये है रेड कलर। ये देखो बच्चों, रेड कलर। ये है रेड कलर। और ये है बच्चों, ये देखो येलो कलर। ये है बच्चों येलो कलर। चलो बच्चों, हम लोग अब अल्फ़ाबेट लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग लिखते हैं ए से। ठीक है बच्चों, ये देखो ए। क्या है बच्चों ये? ए। बोलो मेरे साथ, ए फॉर एप्पल। ए फॉर बच्चों एप्पल। फिर क्या आएगा ए के बाद? बताओ बच्चों। ए के बाद आता है बी। क्या आता है बच्चों ए के बाद? ये है देखो बी। बी फॉर बॉल। क्या होता है बच्चों बी फॉर? बी फॉर होता है बॉल। फिर आता है सी। ये देखो बच्चों सी। ये है सी। बोलो बच्चों सी। सी फॉर कैट। सी फॉर कैट। सी के बाद क्या आएगा बच्चों? सी के बाद आएगा डी। ये है डी। डी फॉर डॉग। डी फॉर डॉग। फिर लिखेंगे हम लोग ई। क्या है बच्चों? ई। ई फॉर एलिफेंट। ई फॉर एलिफेंट। फिर आएगा बच्चों एफ। ये है बच्चों एफ। बोलो बच्चों एफ। एफ फॉर फिश। एफ फॉर फिश। फिर लिखेंगे बच्चों जी। ये है जी। जी फॉर ग्रेप्स। जी फॉर ग्रेप्स। फिर क्या आएगा बच्चों? बताओ जी के बाद। जी के बाद आता है एच। ये देखो बच्चों एच। ये है एच। एच फॉर हैंड। एच फॉर बच्चों हैंड। फिर लिखेंगे हम लोग आई। क्या लिखेंगे? आई। ये है आई। आई फॉर बच्चों, आई फॉर आइसक्रीम। आई फॉर आइसक्रीम। फिर आएगा बच्चों जे। ये है जे। जे फॉर जग। जे फॉर बच्चों जग। फिर लिखेंगे हम लोग के। ये है के। बोलो बच्चों के। के फॉर काइट। के फॉर बच्चों काइट। फिर आता है एल। क्या आएगा बच्चों? एल। ये है एल। एल फॉर लायन। एल फॉर बच्चों, एल फॉर क्या होता है बताओ? एल फॉर होता है लायन। फिर लिखेंगे हम लोग एम। क्या है बच्चों? एम। एम फॉर मंकी। एम फॉर मंकी। फिर आता है एम के बाद क्या आता है बच्चों बताओ? एम के बाद आता है एन। ये है बच्चों एन। एन फॉर नेस्ट। एन फॉर नेस्ट। फिर लिखेंगे हम लोग ओ। क्या लिखेंगे बच्चों? ओ। ये है ओ। ओ फॉर आउल। ओ फॉर बच्चों आउल। फिर क्या आएगा बताओ? ओ के बाद क्या आता है बच्चों बताओ? ओ के बाद आता है पी। ये है पी। पी फॉर पैरिट। पी फॉर पैरिट। फिर लिखेंगे हम लोग क्यू। ये देखो बच्चों, ये है क्यू। क्या है ये? क्यू। क्यू फॉर क्वीन। क्यू फॉर क्वीन। फिर लिखेंगे बच्चों हम लोग आर। क्या लिखेंगे? आर। ये देखो ये है आर। आर फॉर रैबिट। आर फॉर बच्चों रैबिट। आर के बाद क्या आता है बच्चों बताओ? आर के बाद आता है एस। ये है एस। एस फॉर सन। एस फॉर सन। फिर क्या आएगा बच्चों बताओ? फिर आता है टी। क्या आता है बच्चों? टी। टी फॉर टाइगर। टी फॉर टाइगर। फिर लिखेंगे बच्चों हम लोग यू। क्या लिखेंगे? यू। ये है यू। यू फॉर
अम्ब्रेला, यू फॉर बच्चों अम्ब्रेला। यू के बाद क्या आता है बच्चों बताओ, कौन बताएगा? यू के बाद आता है वी, ये है वी। वी फॉर वैन, वी फॉर बच्चों वैन, वी फॉर वैन। फिर आता है ये है डब्लू, ये है बच्चों डब्लू। डब्लू फॉर वॉच, डब्लू फॉर वॉच, डब्लू फॉर वॉच। फिर डब्लू के बाद क्या आता है बच्चों बताओ? डब्लू के बाद आता है एक्स, ये है एक्स। क्या है बच्चों ये? एक्स। एक्स फॉर क्या होता है बच्चों बताओ? एक्स फॉर एक्स ट्री, एक्स फॉर एक्स ट्री। फिर क्या आता है? ये क्या है बच्चों बताओ? ये है वाई। फिर हम लोग लिखेंगे वाई, ये देखो वाई। वाई फॉर क्या होता है बच्चों बताओ? वाई फॉर याक, वाई फॉर याक। अब क्या आएगा बच्चों बताओ यहाँ पर? किसको पता है जल्दी बताओ? नहीं पता है? चलो एक बार ऊपर से हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं, हमको पता चल जाएगा। चलो देखते हैं। ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। देखा बच्चों, हमको पता चल गया। यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे आएगा जेड, ये है जेड। जेड फॉर ज़ेब्रा, जेड फॉर बच्चों ज़ेब्रा।